जी वेलकम बैक। हमारा टाइपिंग टेस्ट जो है वो जारी है। इस वक्त जो है वो तीसरा बच्चा मेरे पास आएगा, रजवान अयूब वर्द मोहम्मद अयूब। जी रजवान अयूब आ जाए, आ जाए, आ जाए बेटा, आ जाए, शाबाश। वालेकुम सलाम। यस, अच्छा जी बेटा, रेडी हैं आप टाइपिंग के लिए? होम रो है आपकी भी? यस सर। अच्छा जी, बिल्कुल ठीक है। अच्छा सवाल पूछ लूँ आपसे एक? यस सर। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि ये जो माउस है ये किसने इन्वेंट किया है और कब इन्वेंट किया? सर ये डॉगले सिंगल बर्ड ने 1964 में इजाद किया। डॉगले सिंगल बर्ड ने 1964? यस। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, अभी एक ही क्वेश्चन आपसे पूछते हैं टाइपिंग के लिए। अगर आप रेडी हैं तो फिर आप अपनी सीट पर चले जाएं। Yes, और वहाँ पे जाके आप मुझे टाइपिंग करके दिखाएं कि इस हफ्ते आपकी क्या परफॉर्मेंस है। शाबाश। जी सर, ये स्पीड आ गई इसकी हाँ, कितनी? 26 वर्ड्स पर मिनट आई है। और 6 गलतियाँ? गलती कोई नहीं सर, सारी फिक्स्ड मिस्टेक है, ठीक कर ली थी इसने। अच्छा, की कितनी है जो फिक्स की है इसने? ये 24 है। 24। अच्छा जी, टाइम कितना लगा है? 1 मिनट 20 सेकंड? 20 सेकंड, 1 मिनट 20 सेकंड में ये हुआ है। 26 वर्ड पर मिनट रज़वान, हाँ। आपकी स्पीड आई है। यस सर।